वेलकम स्टूडेंट्स। तो अब हम स्टार्ट करेंगे क्लास 10th के लिए लेसन 5। इससे पहले 4 लेसन कंप्लीट हो चुके हैं। उसके क्वेश्चन आंसर्स, उसमें जो अनसीन पैसेज या पोएम के एक्सट्रैक्ट पूछे जाते हैं तो वो भी हमने देखे हैं। जिसने भी अब तक पिछले 4 लेसन में कोई पीछे रह गया हो तो पहले उनको जाके देख लें। हमारे चैनल के प्ले लिस्ट में सब कुछ व्यवस्थित आपको मिल जाएगा, क्लास वाइज और बिल्कुल सीरियल से, जो हमने पहले से अब तक वीडियोस बनाई है। तो लेसन 5 अपनी बुक का ओपन करके रखे पेज नंबर 27 पे, और जहाँ पे कोई कठिन वर्ड्स मिले तो पेंसिल की मदद से वहाँ पे अंडरलाइन करके उसका मीनिंग लिखते जाए, ताकि आपको बार बार उसको समझने में पूरी वीडियो वापस से नहीं देखना पड़े। तो ये लेसन 5 स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। बुक सामने हो और बुक में ध्यान देते रहें। लेसन 5 है द स्नीज। स्नीज मतलब हम में से शायद कुछ को नहीं पता, स्नीज यानी स्नीज कहते हैं छींक को, है ना। जो छींक आती है, खांसी सर्दी, तो वो छींक, स्नीज कहते हैं छींक को। तो पार्ट का नाम है छींक के ऊपर, द स्नीज। तो देखते हैं क्या होता है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि आप पूरा लेसन पूरा अच्छे से समझे। और बहुत ही अच्छा कॉमेडी वाला भी हम कह सकते हैं। कॉमेडी तो है ही सही इसमें शुरुआत में, और धीरे धीरे देखते हैं कि इसका अंत कैसे होता है। कोई बहुत बड़ा लेसन नहीं है, अच्छा लेसन है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पैराग्राफ कि वन ब्यूटीफुल इवनिंग इवान चेरेव्योकोव। ये जो नाम है ना, एक व्यक्ति का नाम है, थोड़ा उच्चारण थोड़ा गलत नहीं हो अपना, इसलिए अच्छे से सुने। इवान चेरेव्योकोव। A minor official was sitting in the opera house watching a famous opera। तो एक पहले तो वर्ड इसमें समझ ले, ओपेरा क्या होता है। तो ओपेरा कहते हैं जो नौटंकी होती है उसको, है ना। अपने इधर तो आजकल बहुत कम हो गई, लेकिन आज भी विदेशों में जो अंग्रेज लोग हैं वो इसको बहुत ही चाव से देखते हैं, पसंद करते हैं और टाइम पास करते हैं। तो क्या कहा है पूरे सेंटेंस में कि एक खूबसूरत शाम को इवान चेरेव्योकोव नाम का व्यक्ति है, जो कि क्या है, माइनर ऑफिशियल है, एक छोटा अधिकारी है, ऑफिशियल है। वो ओपेरा हाउस में बैठा हुआ था और एक बहुत ही फेमस सा ओपेरा देख रहा था। जैसे अपने इधर की कोई नौटंकी करे तो क्या है, बहुत फेमस मुगले आजम हो गया, शोले का कोई सीन हो गया, रामायण हो गया, तो ये सब क्या ओपेरा है। तो वो भी अपने वहाँ का एक फेमस कोई ओपेरा है वो देख रहा था। एज ही सेट देयर ही फेल्ट एक्सट्रीमली रिलैक्स्ड एंड हैप्पी। कि जब वो वहाँ बैठा हुआ था तो वो बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स और हैप्पी महसूस कर रहा था, है ना। बहुत ही आरामदायक और खुश महसूस कर रहा था। बट सडनली हिज फेस ग्रेव रिंकल्ड। लेकिन अचानक से, सडनली मतलब अचानक से, कि अचानक से उसके जो चेहरा है उस पर रिंकल आ गए, मतलब झुर्रियाँ आ गई, है ना। झुर्रियाँ होता है त्वचा सिकुड़ जाती है। तो हिज आईज रोल्ड, कि उसकी आंखें जो है वो घूमने लगी, है ना, रोल होने लगी। एंड ही हेल्ड हिज ब्रेथ, और उसने अपनी सांसों को रोका। He took off his glasses, उसने अपने जो चश्मे पहने हुए थे उसको उतारा। टुक ऑफ करना मतलब निकालना, जो पहना हुआ है उसको उतारना। बेंट फॉरवर्ड, आगे झुका। एंड हाथ छू, हे स्नेस्ड। हाथ छू मतलब क्या, वो छींक दिया। हाथ छू जैसा छींकते हैं, है ना, वो थोड़ा जोर से छींक दिया, हाथ छू। तो ये उसने छींक दिया। आप देखते हैं कि इस छींक सभी को आती है, ऐसा नहीं कि कोई स्पेशल छींक है उसकी कि उस पर पार्ट लिख दिया। लेकिन ये जो घटना घटती है तो आगे हम देखते हैं कि क्या होता है। तो अब सेकेंड पैराग्राफ देखें कि नाउ स्नेजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड टू एनीवन। कि अब छींक जो है वो कोई, उस पर किसी का प्रतिबंध तो है नहीं, है ना। कोई जेल में है तो कि उसको नहीं छींकने की सजा मिली, ऐसा तो होगा नहीं। प्रोहिबिट करना मतलब प्रतिबंध, कि छींकने पे किसी का प्रतिबंध तो है ही नहीं। पीजेंट स्नीज, कि जो किसान है वो भी छींकता है, पीजेंट यानी फार्मर, स्नीज की वो भी छींकता है। एंड चीफ्स ऑफ पुलिस स्नीज, कि कोई पुलिस का प्रमुख है तो वो भी छींकता है। अरे इंसान है, सब छींकते हैं। एंड इवन पॉलिटिशियन स्नीज, कि राजनेता होते हैं, मंत्री होते हैं, वो भी छींकते हैं। एवरीवन स्नीज, सब छींकते हैं। अरे जानवर भी छींकते हैं, हमने देखा ये छींक आती है। तो नेचुरली चेरेव्योकोव डिड नॉट फील एम्ब्रेस्ड एट व्हाट ही हैड डन। तो नेचुरली, जनरली, सामान्य क्या होता है कि चेरेव्योकोव को भी कोई ऐसे शर्मिंदगी नहीं होती है जो उसने किया, है ना। एम्ब्रेस करना मतलब शर्मिंदगी, परेशानी, ऐसा कुछ उसको हुआ नहीं।
होता ही है, छींक आई गई और फिर आएगी तो छींक लेंगे, क्या है वहाँ। तो he wiped his nose with his handkerchief। वाइप करना मतलब पोंछना, कि उसने अपने नाक को रुमाल से पोंछा, हैंडकरचीफ यानी रुमाल। एंड ग्लेंस्ड अबाउट हिम पोलाइटली टू मेक श्योर दैट ही हैड नॉट डिस्टर्ब्ड एनीवन बाय हिज स्नीजिंग। और उसने फिर ग्लेंस किया मतलब देखना, ग्लेंस यानी देखना, और पोलाइटली मतलब नम्रता से, कि उसने नम्रता से इधर उधर देखा कि, और ये देखा कि कहीं उसकी छींक की वजह से कोई डिस्टर्ब तो नहीं हुआ। सब देख रहे हैं आराम से नाटक, उस ओपेरा हाउस में जैसे सिनेमा हॉल में बैठते हैं वैसे ही, तो उसने देखा इधर उधर। एंड देन ही फेल्ट डीपली अशेम्ड। और उसके बाद उसको बहुत ही अधिक शर्मिंदगी हुई। अशेम्ड होना मतलब शर्मिंदा होना। ही सॉ दैट एन ओल्ड मैन हु वाज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम was painfully wiping his bald spot। तो पहले तो मीनिंग देखे, पेनफुली वाइपिंग, पेनफुली मतलब दुखी में, है ना, दुखी होके, वाइपिंग करना वही पोंछना, बेल्ड स्पॉट। तो इसका मीनिंग आपको सेंटेंस में पता चलेगा कि उसने क्या देखा कि एक बूढ़ा व्यक्ति जो कि उसके आगे वाली सीट पे बैठा हुआ है, वो दुखी होके अपने बेल्ट स्पॉट को यानी टकले को पोंछ रहा है ना। टकला मतलब उसके बाल नहीं थे, वो बिल्कुल गंजा था, तो उस गंजा व्यक्ति जो है वो उसको पोंछ रहा था दुखी होके। कोई खुशी खुशी थोड़ी पहुंचेगा, वो यूं थोड़ी नहीं कि कोई प्रसाद है, वो तो छींक दिया। एंड द बैक ऑफ हिज नेक विथ हिज ग्लव एंड मटरिंग समथिंग। और फिर वो अपने जो नेक यानी गर्दन के पीछे का जो हिस्सा है उसको भी अपने ग्लव से, अपने जो दस्ताने वगैरह है उससे पोंछ रहा था। एंड म्यूटरिंग समथिंग, और कुछ बड़बड़ा रहा था। म्यूटर करना यानी बड़बड़ाना, कुछ कहेगा ही सही, गाली दे रहा होगा, कुछ भी बुरे शब्द कह रहा होगा उसको। ही वॉज चेरिव्याकोव रिकॉग्नाइज्ड जनरल ब्रिजालोव ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज। वो थे, चेरिव्याकोव ने रिकॉग्नाइज किया यानी पहचान की कि वो जनरल ब्रिजालोव थे। नाम थोड़े अजीब अजीब है इसमें, लेकिन है ऐसा ही याद रखना पड़ेगा कि वो जनरल ब्रिजालोव थे, हाईवे के डिपार्टमेंट के व्यक्ति थे, यानी कि जो रोडवेज विभाग के व्यक्ति थे उसके जनरल थे ब्रिजालोव। तो ये ऐसा हुआ, उसने छींका और पता चला कि आगे गंजे व्यक्ति पे, टकले पे, उन पे छींक दिया। तो होता है, हो गया, अब घटना है, घट जाती है ना। फिर अब आगे देखें। I sneezed on him thought चेरिव्याकोव। चेरिव्याकोव ने सोचा यार मैं तो उन पे छींक दिया, तो मतलब गड़बड़ हो गई। अपने वहाँ बैठे हुए थे, आराम से खुशी खुशी देख रहे थे और ये ऐसा हो गया। तो उसने सोचा कि अरे यार मैं तो उन पे छींक दिया। He is not my chief but still it is awkward। कि वो मेरे चीफ तो नहीं है, मतलब मेरे प्रमुख नहीं है, मेरे अधिकारी नहीं है, लेकिन बुरा भद्दा तो लगता है, ऑकवर्ड लगता है, नहीं भद्दा। आई मस्ट एपोलोजाइज, कि मुझे अवश्य उनसे माफी मांगनी चाहिए। एपोलोजाइज करना मतलब माफी मांगना। तो चेरिव्याकोव क्लियर्ड हिज थ्रोट, शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड एंड विस्पर्ड इन द जनरल्स ईयर। कि चेरिव्याकोव ने अपने गले को साफ किया, थ्रोट यानी गला, जो गला खिंचखिंचाहट होती है उसमें, तो उसने गला साफ किया, आगे की तरफ झुका, शिफ्ट यानी आगे की तरफ झुका, फॉरवर्ड यानी आगे, और जनरल के कान में कुछ विस्पर किया यानी धीमी आवाज में धीरे धीरे कुछ कहा। क्या कहा वो देखे। आई बेग यूर पार्डन यूर एक्सीलेंसी, कि श्रीमान मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। स्नीज ऑन यू आई एक्सीडेंटली, वो आगे कुछ कहना चाह रहे थे कि जहाँ जहाँ पे भी रिक्तिस्तान जैसा आपको दिख रहा है, मतलब वो उसको रोक दिया गया है, टोक दिया गया है आगे कुछ कहने से, है ना, वो अपनी बात खत्म नहीं कर पाया। तो उसने कहा कि श्रीमान मैं क्षमा चाहता हूँ। पार्डन मतलब भी क्षमा, है ना, सॉरी तो होता ही है। दो और नए वर्ड अपनों ने देखे, एपोलोजाइज करना और पार्डन, दोनों मतलब क्षमा मांगने के लिए यूज होता है, सॉरी के लिए। कि श्रीमान मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ, मैं आपके ऊपर छींक दिया, आपके टकले के ऊपर छींक दिया, ऐसा तो नहीं कहेगा। आई एक्सीडेंटली मतलब ये दुर्घटनावश हो गया है, और आगे कुछ ऐसा वो कहना चाह रहा है लेकिन वो रुक गया क्योंकि बीच में उन्होंने टोक दिया। उन्होंने क्या कहा, नेवर माइंड नेवर माइंड, अरे मतलब कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, है ना, होता है। आगे देखे। फॉर हेवन्स सेक एक्सक्यूज मी
आई डिडंट मीन टू, मतलब वो ऐसा कह रहा है, बीच बीच में हकला रहा है, क्या करे वो, तो ऐसी स्थिति उसके सामने आ गई कि शब्द क्या कहे न कैसे कहे। तो कहता है कि फॉर हेवंस सेक, यानी कि भगवान के लिए मुझे क्षमा कर दे, एक्सक्यूज मी यानी क्षमा कर दे कि मेरा ये मतलब नहीं था, और वो आगे कह नहीं पाता है, उसको टोक दिया जाता है। तो ब्रिजालोव कहते हैं जनरल कि ओ सिट डाउन प्लीज, लेट मी लिसन टू व्हाट इज बीइंग सेड, अरे तुम कुछ नहीं, बैठ जाओ, कृपया करके बैठ जाओ और मुझे सुनने दो, जो वहाँ स्टेज पे चल रहा है ना, उसको सुनने दो। तो वो उनके ओपेरा को देखने में, उसको सुनने में ही मजे ले रहे थे, लेकिन ये पीछे टेंशन में था। अब आगे देखें, अब ये जो अगला अपन पैराग्राफ पढ़ रहे हैं, ये एक अनसीन पैसेज रहेगा इस लेसन में, एकमात्र यही रहेगा, तो इसको अच्छे से देखें और समझे कि चेरेव्याकोव वॉज टेरेबली कन्फ्यूज्ड, कि चेरेव्याकोव जो था बहुत बुरी तरह से कन्फ्यूज था, है ना, मतलब उसको समझ में नहीं आ रहा था क्या करे अब। ही स्माइल्ड इडियटिकली एंड बिगेन वॉचिंग द ओपेरा अगेन, तो वो इडियटिकली मतलब मूर्खता से, कि वो मूर्खता से हंसता है और एक बार फिर से ओपेरा देखना शुरू कर देता है जो नौटंकी चल रही है। अब ऐसा ही होता है, कुछ हो गया, कहीं इज्जत कम हो गई कुछ करने से, तो क्या होगा, हंस लो, मूर्ख बेवकूफ़ जैसे हंस लो, न बैठे रहो, क्या होगा आगे, बस वैसे ही वो भी बैठा रहा। He looked at the stage but no longer felt happy, उसने स्टेज की तरफ, मंच की तरफ देखा, लेकिन ज़्यादा देर तक वो खुश नहीं रहा। Anxiety was beginning to trouble him, कि उसको एंग्जाइटी मतलब चिंता, है ना, फिक्र, कि उसका चिंता जो है वो उसको परेशान करना शुरू कर दी, उसको चिंता हो रही थी मन ही मन। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल ही अप्रोच्ड जनरल ब्रिजालोव एंड मर्मर्ड, तो फिर क्या हुआ कि अगला जो इंटरवल हुआ, बीच में जो एक ब्रेक हुआ, तो वहाँ पे वो जनरल ब्रिजालोव के पास गया और उसने मरमर किया, मरमर यानी कुछ बड़बड़ाया, कहा, क्या कहा कि आई स्नीज्ड ऑन योर एक्सीलेंसी, एक्सक्यूज मी, यू सी आई डिड नॉट डू इट टू, वो ऐसा कहना चाह रहा है लेकिन बीच बीच में अटक रहा है कि श्रीमान मैं आपके ऊपर छींक दिया, है ना, तो आप देखें कि मेरा ये ऐसा कुछ करना नहीं था, वो कुछ कह नहीं पाता अपने आगे की बात, तो वो टोक देता है वापस से। तो एक बार क्या, फिर वो क्या कहते हैं ब्रिजालोव कि ओ इनफ ऑफ दैट, क्या अरे मतलब बहुत हुआ, आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन अबाउट इट, कि मैं इसके बारे में तो पहले से ही भूल चुका हूँ, अब हो जाता है, गई कुछ हो गया तो हो गई बात खत्म। एंड यू कीप ऑन एट द सेम थिंग सेड द जनरल इम्पेशेंटली ट्विचिंग हिज लोअर लिप। इम्पेशेंटली मतलब बेचैनी से, है ना, बेचैनी से, बेसब्री से या बेचैनी से। ट्विचिंग मतलब मोड़ना। तो वो कहते कि अरे बहुत हो गया, मैं तो ये बात पहले ही भूल चुका हूँ और तुम अभी भी इसी बात को लेके बैठे हुए हो, है ना, यू कीप ऑन एट द सेम थिंग, ऐसा जनरल ब्रिजालोव कहते हैं, बेसब्र होके अपने नीचे वाले होठ को ऐसे दबाते हुए, ऐसे जैसे गुस्से में दबाते हैं ना, ऐसे दबाते हुए, कह रहे बस बहुत हुआ, रहने दो, बहुत हो गया, जाओ जाओ, बात खत्म हो गई, ऐसा वो कहना चाह रहे हैं। तो ही सेज ही हैज फॉरगॉटन इट बट देयर इज मेलाइज इन हिज आईज थॉट चेरेव्याकोव। तो यहाँ पे मेलाइज मतलब क्या, मेलाइज यानी खोट। वो कहता है कि वो मतलब सोचता है ऐसा, चेरेव्याकोव थॉट करता है कि उन्होंने कहा कि वो सब कुछ भूल गए, लेकिन उनकी आंखों में अभी भी खोट लग रही है, मतलब उन्होंने दिल से मुझे माफ नहीं किया है। ग्लैंसिंग एट द जनरल सस्पिशियसली, और ऐसे वो सोचता है कब, संदेह पूर्वक जनरल के ऊपर देखते हुए, है ना, ग्लैंसिंग करना मतलब देखना, सस्पिशियसली मतलब संदेह पूर्वक। ही वॉन्ट इवन स्पीक, क्या अरे यार वो तो मेरे से बात तक नहीं कर रहे ठीक से। आई मस्ट एक्सप्लेन दैट आई डिडंट मीन इट, कि मुझे उनको अवश्य समझाना चाहिए कि मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था। दैट स्नीजिंग इज अ लॉ ऑफ नेचर, वो क्या समझाना चाहता है कि जो छींक है वो प्रकृति का एक नियम है, हो जाता है। और एल्स ही माइट थिंक आई वॉज स्पाइटिंग, या फिर कहीं वो ये नहीं समझे कि मैं उनके ऊपर थूक रहा था, है ना, स्पाइट करना मतलब थूकना, कि कभी ऐसा भी हो के थूकना हो तो छींक के बहाने, मतलब ऐसा वो ऐसा सोच ले कभी तो इफ ही डजंट थिंक सो नाउ ही विल लेटर, और अगर मान लो कभी ऐसा कुछ गलत उन्होंने अभी नहीं सोचा है तो कभी बाद में सोचने लगे कि अरे यार उसने छींकने की आवाज़ तो आई थी, कहीं थूक तो नहीं दिया। तो ये एक ऐसा
उसको मन ही मन लग रहा था। फिर आगे देखे कि ऑन रीचिंग होम चेरेव्याकोव टोल्ड हिज वाइफ अबाउट द इंसिडेंट, कि जब वो घर पहुंचा तो चेरेव्याकोव ने अपनी पत्नी से इस घटना के बारे में कहा। इंसिडेंट यानी घटना। शी वॉज अलार्म्ड एट फर्स्ट बट वेन शी लर्न दैट ब्रिजालोव वॉज नॉट हर हस्बैंड्स चीफ शी फेल्ट रीएश्योर्ड। तो इसमें दो मीनिंग देखे, अलार्म होना मतलब चिंतित होना और रीएश्योर्ड मतलब संतुष्ट होना। तो क्या कहा कि वो शुरुआत में जब उसने अपनी पत्नी को पूरी घटना के बारे में बताया तो वो शुरुआत में तो चिंतित हुई, लेकिन फिर जब उसको पता चला कि ब्रिजालोव जो है उसके हस्बैंड के प्रमुख नहीं है, उसके हस्बैंड के अधिकारी नहीं है, तो फिर उसको संतुष्ट हुए कि वाह ठीक है, हो गया तो हो गया। फिर आगे देखे स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोजाइज शी सेड। उसने फिर भी कहा कि फिर भी तुमको जाना चाहिए और उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। मतलब बात पूरी हो नहीं पाई ना, उन्होंने टोक दिया, वो अपने ओपेरा में व्यस्त थे ऐसा कुछ। तो ही माइट थिंक यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी। तो उसकी पत्नी उसको समझाती है कि कहीं वो ये ना सोचे कि तुमको समाज में कैसे रहते हैं वो बिहेव करना, व्यवहार करना नहीं आता है। तो ऐसा उसने समझाया। तो दैट्स जस्ट इट सेड चेरेव्याकोव। तो चेरेव्याकोव ने कहा कि हाँ ऐसी बात है वैसे तो। आई हैव अपोलोजाइज्ड बट ही एक्टेड सो क्यूरियसली। उसने कहा कि मैंने उनसे जाके क्षमा भी मांगी, लेकिन उन्होंने बहुत ही अजीब तरीके से व्यवहार किया। ही डिडंट से एनीथिंग सेंसिबल, कि उन्होंने कुछ भी ऐसे बुद्धिमानता वाली बात नहीं की, है ना, समझदारी वाली बात नहीं की। बट देन देयर वॉज नो टाइम फॉर कन्वर्सेशन। लेकिन उसने ये भी कहा कि हाँ उनके पास ज़्यादा बात करने का टाइम भी नहीं था। कन्वर्सेशन यानी बात करने का, वार्तालाप करने का। फिर अब देखें अगला पैराग्राफ कि द फॉलोइंग डे चेरेव्याकोव शेव्ड, wore his new uniform and went to Brizalov's office to explain things to him। तो क्या हुआ कि अगले सुबह चेरेव्याकोव ने शेविंग वगैरह की, अपने नए यूनिफॉर्म को पहना, नए कपड़े को, और ब्रिजालोव के ऑफिस चले गया अपनी पूरी बात को समझाने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए। फिर क्या हुआ देखते रहे कि इन द जनरल्स रिसेप्शन रूम देयर वॉज अ लार्ज क्राउड ऑफ पेटिशनर्स, कि वहाँ जनरल का जो रिसेप्शन रूम है जहाँ पे भी आने वाले मेहमान या शिकायतकर्ता जो भी है उनको बिठाया जाता है, तो उस रूम में बहुत ज़्यादा भीड़ थी पेटिशनर्स की। पेटिशनर्स मतलब यही निवेदनकर्ता जो कुछ ना कुछ निवेदन लेके आए थे। सिटिंग एट अ लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ द रूम वॉज द जनरल हु हैड ऑलरेडी बिगन हिज रिसेप्शन, कि वहाँ पे टेबल, जो रूम के सेंटर में एक बड़ी सी टेबल बनी हुई थी, तो उसके बीच में जनरल साहब बैठे हुए थे जो कि पहले से अपना रिसेप्शन यानी जो वार्तालाप वगैरह है वो शुरू कर चुके थे लोगों से जो उनको बातें करना थी। तो आफ्टर ही हैड इंटेरोगेटेड सेवरल ऑफ द पेटिशनर्स द जनरल रेज्ड हिज आइज टू चेरेव्याकोव। इंटेरोगेटेड करना मतलब कि पूछताछ करना, कि जब थोड़ी पेटिशनर्स जितने भी निवेदन करता थे उसमें कुछ जब उनकी पूछताछ खत्म हुई तो जनरल साहब की जो निगाहें हैं, जो नज़रें हैं, वो चेरेव्याकोव की तरफ उठी, मतलब देखा, उसकी तरफ नज़र गई। फिर आगे देखे कि येस्टरडे, उसने फिर अपनी बात कहना शुरू कर दी कि येस्टरडे एट द ओपेरा हाउस इफ यू रिमेंबर योर एक्सीलेंसी द लिटिल ऑफिशियल बिगेन, आई स्नीज्ड एंड एक्सीडेंटली स्पेटल्ड ऑन यू, एक्सक्यूज मी, ऐसा वो कहना चाह रहा है लेकिन फिर रुक गया होगा। तो यहाँ पे देखे कि पहले तो दो मीनिंग देख ले। एक्सीलेंसी जो है ना बार बार श्रीमान को कह रहा है, और एक्सीडेंटली मतलब दुर्घटनावश, स्पेटर्ड करना मतलब, स्पेटर कहते हैं छींटे को, छींटे उड़ना है ना, छींटे को। तो वो कहता है अपनी बात, तो जैसे ही उनकी निगाह उन तक पहुंचती तो वो शुरू हो जाता है अपनी बात कहना कि कल ओपेरा हाउस में अगर आपको याद हो श्रीमान कि मैं छींक दिया था, दुर्घटनावश आपके ऊपर छींटे उड़ गए, तो एक्सक्यूज मी, मुझे आप माफ़ कर दे, ऐसा वो कहना चाह रहा है लेकिन अपनी बात को फिर से ख़त्म नहीं कर पाया। तो आगे देखें, अब इतने मेहमानों के बीच में जो सब लोग बैठे हुए हैं और वो कह रहा है कि मैं आपके ऊपर छींक दिया था, ने साफ सुथरा समझे तो उसके टकले के ऊपर छींक दिया था, तो मतलब ये तो बार बार बेइज्जती वाली बात हो गई। कह रहे यार सबके सामने ऐसे इज्जत गिराने वाली बातें कर रहे हो तुम भी। तो उसने क्या किया कि वहीं पे उसकी बात को पूरे होने नहीं दिया और बीच में ब्रिजालोव जी बोल दिए
कि यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, व्हाट नॉनसेंस, व्हाट कैन आई डू फॉर यू। वो कहता है कि तुम अभी भी यार उसी बात को लेके बैठे हुए हो, उसी चीज के बारे में बोल रहे हो, क्या बकवास है ये, है ना, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ, तुम कहो। तो वो ऐसा कहते हैं। तो चेरेव्याकोव टर्न्ड पेल, कि चेरेव्याकोव का रंग उड़ जाता है, पीला पड़ जाता है। he won't speak to me, he said to himself, वो मन ही मन खुद से कहता है कि अरे यार वो तो मेरे से बात ही नहीं कर रहे। that means he is angry, I must explain the whole thing to him। तो वो कहता है कि शायद वो अवश्य अभी भी मुझसे गुस्सा है, एंग्री है, और मुझे उनको पूरी बात उनको समझानी चाहिए। तो देखते हैं आगे क्या होता है। तो अगला पैराग्राफ देखते रहे कि when the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, Cherevyakov stepped up to him and murmured, कि जब जनरल साहब ने अपना आखिरी जो इंटरव्यू है, जो बातचीत वगैरह है, आखिरी निवेदनकर्ता से वो खत्म कर ली, और जब वो जा रहे थे तो चेरेव्याकोव स्टेप्ड अप यानी उनकी तरफ बढ़ा, एंड मर्मर्ड और बड़बड़ाने लगा। क्या कहने लगा कि यूर एक्सेलेंसी, इफ आई डेयर टू ट्रबल यू, it is only I can assure you from a feeling of repentance। वो कहता है कि श्रीमान, कहीं मैं आपको अगर क्या कहते परेशान तो नहीं कर रहा हूँ, कि मैं आपको बस यह संतुष्ट करना चाह रहा हूँ कि मेरे अंदर जो भावना है वो पछतावे की भावना है, फ्रॉम अ फीलिंग ऑफ रिपेंटेंस, कि मैं पछतावे की भावना से आपसे कुछ कहना चाहता हूँ कि आई डिड नॉट स्नीज ऑन पर्पस, कि मैं किसी उद्देश्य, किसी कारणवश आप पे नहीं छीका हूँ। यूर एक्सीलेंसी मस्ट नो दैट, कि श्रीमान आप अवश्य जानते हैं कि, अब आगे वो कुछ और कहे तो फिर ब्रिजालोव जी जो है वो उनके कुछ अलग उत्तर वो दे देते हैं। द जनरल मेड अ फियरफुल फेस एंड वेव्ड हिज हैंड इन डेस्पेयर, कि जनरल साहब उसकी बात खत्म होने से पहले ही गुस्से का चेहरा बना लेते हैं, मुंह फुला लेते हैं, और अपना जो हाथ है वो निराशा में उठा देते हैं मतलब ऐसे थप्पड़ मारने की या ऐसा कुछ कोशिश की होगी, मारा नहीं है, ऐसे गुस्से में। तो यू आर सिंपली जोकिंग सर, ही सेड डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर। तो अब गुस्सा तो आ रहा है, लेकिन उसको लग रहा है कि जरूरत से ज़्यादा मेरे साथ कोई मजाक कर रहा है यार ये। तो वो कहता है ब्रिजालोव जी के अरे यार आप तो यार मेरे से बहुत मजाक कर रहे हो सर यार, और ऐसा कहते हुए वो दरवाजे के पीछे से गायब हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है, नहीं गायब हो जाता है, चल जाता है। अब कहाँ उसके पीछे पीछे उसकी बातें सुनता रहे क्या। फिर अगला पैराग्राफ देखें तो अगला पैराग्राफ में कि ही सेज आई एम जोकिंग थॉट चेरेव्याकोव। तो चेरेव्याकोव फिर सोचता है कि अरे यार उनको लगता है कि मैं मजाक कर रहा हूँ यार, मजाक की बात थोड़ी नहीं, मतलब वो ऐसा मन में सोचता है। बट देयर इज नो जोक अबाउट दिस एट ऑल, लेकिन इसमें बिल्कुल भी कोई जोक नहीं है, कोई मजाक नहीं है। ही इज अ जनरल एंड ही कांट अंडरस्टैंड व्हाट अ कॉमन मैन लाइक मी इज गोइंग थ्रू। वो सोचता है कि यार वो तो बड़े अधिकारी है, जनरल साहब है, और इसलिए शायद वो नहीं समझ सकते कि एक आम आदमी मेरे जैसा कि किस स्थिति से गुजर रहा है। तो आई एम गोइंग टू बेग दैट मैन्स पार्डन अगेन, और वो सोचता है कि मैं उस व्यक्ति से जो क्षमा की प्रार्थना करने एक बार फिर जाऊंगा, पार्डन मतलब क्षमा। आई विल राइट हिम अ लेटर बट आई विल नॉट कम हियर अगेन। वो कहता है कि मैं उनको क्षमा का एक लेटर लिखूंगा, पत्र लिखूंगा, लेकिन मैं यहाँ वापस नहीं आऊँगा। मतलब ऐसा है, उसको लगा कि अरे यार वो सुन ही नहीं रहे, तो मैं पत्र के माध्यम से उनसे माफ़ी मांग लूँ। तो बहुत ज़्यादा ही माफ़ी मांग रहा है, पर वो अब उसके अपने पर्सनल प्रॉब्लम है ना, उसकी मनोस्थिति अलग हो गई। तो चेरेव्याकोव कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग अबाउट द इंसिडेंट एज ही वॉक्ड होमवर्ड्स। तो चेरेव्याकोव जो है ना वो उस घटना के बारे में खुद को सोचने से रोक नहीं पा रहा था। घर जाते समय, है ना, होमवर्ड मतलब घर जाने की ओर जब वो जा रहा था, पैदल चल रहा था, तो जाते जाते वो खुद को ये घटना जो अभी हुई उसको सोचने से वो रोक नहीं पा रहा था। he did not write that letter to the general, फिर वो पत्र भी नहीं लिखता है जनरल को कोई। he thought and thought but could not think of anything to write।
वो सोचता रहता है लेकिन कुछ भी लिखने के बारे में नहीं सोच पाता है। लेटर लिखना है जो उसको, वो नहीं सोच पाता है। He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. वो सोचता है कि डिसाइड करता है, निर्णय लेता है कि वो एक बार फिर से अगले दिन, फॉलोइंग डे मतलब नेक्स्ट डे, अगले दिन जनरल साहब के पास जाएगा और वहाँ पे व्यक्तिगत रूप से उनको पूरी बात समझाएगा। फिर आगे देखें। I came yesterday and troubled your excellency, he mumbled as he faced the general. वो फिर बड़बड़ाने लगा जब वो जनरल साहब के सामने गया और क्या कहा कि मैं कल आया था और आपको थोड़ी परेशानी हुई श्रीमान। और वो फिर आगे कहता है अगली लाइन में, बट नॉट विद द आइडिया ऑफ जोकिंग एज यूर एक्सीलेंसी रिमार्क्ड, लेकिन कोई मजाक करने के इरादे से नहीं, जैसा कि श्रीमान आपको लगा। I wanted to ask for your forgiveness because I sneezed when I sneezed. I did not dream of joking. तो वो कहता है कि मैं आपसे forgiveness यानी कि क्षमा की प्रार्थना करने के बारे में, मतलब क्षमा मांगने के लिए आया हूँ, क्षमा का पूछने के लिए आया हूँ, क्योंकि मैं आपके ऊपर छींक दिया था और उस वक्त मैंने कोई भी मजाक करने के बारे में सोचा तक नहीं था। तो हाउ कुड आई डेयर डू सच अ थिंग, तो ऐसा करने के लिए मैं कैसे हिम्मत कर सकता हूँ, सोच भी कैसे सकता हूँ। टू जोक वुड बी टू शो नो रेस्पेक्ट फॉर पर्सन, कि जब आप किसी व्यक्ति से मजाक करते हैं इसका मतलब है कि आप उस व्यक्ति का सम्मान नहीं करते हैं। ऐसे वो अपनी बात को डिटेल में समझाता है। अब वो तो समझा रहा है बेचारा, बहुत ही माफ़ी मांग रहा है, लेकिन हुआ क्या इसके बदले में? अगली लाइन देखे, गेट आउट रोड द जनरल, कि जनरल साहब जोर से चिल्लाते हैं गेट आउट। सडनली क्वैकिंग एंड ग्रोविंग रेड इन द फेस, कि अचानक से क्वैकिंग मतलब चिल्लाना, कि वो अचानक से ऐसे चिल्लाते हैं, उनका चेहरा गुस्से से लाल हो जाता है और कहते हैं क्या, गेट आउट। फिर आगे, व्हाट विस्पर्ड चेरीव्योकोफ, चेरीव्योकोफ मन में मन सोचता है क्या मतलब उसको ऐसा लगा कि ये क्या हो गया। He was horrified to see the general so angry, कि वो बहुत ही ज़्यादा हॉरिफाइड हो गया था, डर गया था जनरल साहब को इतना गुस्से में देख के। फिर आगे देखे लास्ट पैराग्राफ में क्या कहा है कि समथिंग seemed to break inside चेरीव्योकोफ, तो ये होने के बाद में चेरीव्योकोफ के अंदर कुछ टूटता हुआ उसको महसूस लगा, मतलब उसका दिल दुख गया। He stumbled through the door and out into the street, कि वो स्टम्बल्ड मतलब लड़खड़ाया दरवाजे तक और फिर बाहर सड़क तक आ गया, स्ट्रीट तक आ गया, रोड तक आ गया। He could not see or hear a thing, तो वो जाते हुए मतलब जब रोड पे था तो वो कुछ भी देख नहीं पा रहा था, कुछ उसको सुनाई नहीं दे रहा था, ऐसी उसकी कुछ प्रॉब्लम हो गई थी। एंड he crawled along the pavement, पेवमेंट मतलब जो फुटपाथ होता है उसको कहते हैं, कि वो फुटपाथ पे क्राउल करने लगा था, नहीं रेंगने लगा था, मतलब जैसे घुटने के बल चलते हैं। He walked home mechanically and when he reached there he lay down on a sofa, तो वो चलते हुए ऐसे शारीरिक मेहनत से जैसे तैसे घर पहुंचा और जब वो वहाँ पहुंचा तो वो सोफा पे जाके लेट गया, मतलब थक गया था, वो उसको शरीर उसका साथ ही नहीं दे रहा था। टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म, उसने अपनी यूनिफॉर्म उतारी, एंड डाइड, और मर गया, और वो मर गया। इतना ज़्यादा उसको बुरा लगा उस जरा सी घटना के ऊपर, और सामने वाले ने कुछ इस तरह से उसके साथ व्यवहार किया जो कि वो तो सही था, लेकिन ये इतना पागल हो गया था माफ़ी मांगने के चक्कर में कि ये सब हुआ और आखिरी में वो मर गया। तो ऐसी भी घटनाएं हुई तो क्या हो गई, अब ये तो स्टोरी है क्या पता, लेकिन हो भी जाता है, कोई बात दिल पे ले लेते हैं। तो इस लेसन से यही होता है कि छोटी छोटी बात को दिल पे नहीं लेना चाहिए, यही इसका मैसेज है। कई बार कुछ छोटी मोटी नाराज़गी किसी बड़े दुख का कारण बन जाती है, तो ऐसा होना नहीं चाहिए। तो ये तो लिखा गया था एंटोन चेकोव के द्वारा, लेखक है, लेकिन लेसन अच्छा आपको समझ में आया होगा, बढ़िया है, कॉमेडी भी है कहीं न कहीं, और कुछ सीख भी है कि हर छोटी बात को दिल पे नहीं लेना चाहिए। तो ये तो एक लेसन हुआ, और अब इसके कुछ क्वेश्चन आंसर है जो हमें देख के लिखना होंगे।
तो ये तो एक फर्स्ट क्वेश्चन है ए वालों का। जिस पे राइट लगा है वो अपनों को लिखना है, जिस पे क्रॉस लगा हुआ है वो नहीं लिखना है। जो लिखना चाहते हैं वो वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट लेके भी लिख सकते हैं, वरना जो स्कूल के ग्रुप में उसको मैं PDF सेंड कर ही दूंगा। तो यहाँ पे हु वाज चेरेव्योकोव, ये फर्स्ट वाला लिखना है। इसके बाद सेकेंड वाला आप देखें, सेकेंड वाला लिखना है, थर्ड वाला भी लिखना है, फोर्थ वाला भी लिखना है। इसके बाद फिफ्थ वाला भी लिखना है, सिक्स्थ वाला नहीं लिखना है, सेवन्थ वाला लिखना है। बी वालों में भी 3 ही है मात्र, तो ज़्यादा नहीं लिखना है। फर्स्ट वाला तो नहीं लिखेंगे हम, देखें जो हम लिख रहे हैं नहीं लिख रहे हैं, सिर्फ इम्पोर्टेंट है तो ही हम लिखेंगे, वरना हम नहीं लिखेंगे। सब कुछ नहीं आता है बोर्ड एग्जाम में, पहले ही बता चुके हैं। सिर्फ इम्पोर्टेंट चीज़ें लिखें, उस पर फोकस करें, याद करें, अच्छे से पेपर दें और बढ़िया नंबर लाएं। सेकेंड वाला लिखना है और लास्ट में जो थर्ड वाला दिखाई दे रहा है ये नहीं लिखना है। ये हो जाएगा अपने क्वेश्चन आंसर्स का लिखने का, है ना। इसके आप अनुवाद भी नीचे दिया हुआ है, अच्छे से समझ भी सकते हैं। और लास्ट में एक और इसका एक अनसीन पैसेज है जो कि एक ही है, वैसे इम्पोर्टेंट है, 2013 में वैसे आया हुआ है। तो हम देखें इसका ये पैसेज, आपको ये बुक नंबर मतलब बुक में पेज नंबर 27 पे दिखाई देगा। और वहाँ से ये लास्ट में जहाँ तक है ये पैसेज का पूरा हिस्सा है जिसमें से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये पहला क्वेश्चन देखें हम, ए वाला कि फ्रॉम विच लेसन हैज दिस एक्सट्रैक्ट बीन टेकन, कि कौन से पार्ट से एक्सट्रैक्ट लिया गया है, ये गद्यांश लिया गया है। तो पार्ट का नाम बताना है, द स्नीज, नीचे आंसर दिया हुआ है वैसा हम लिख देंगे। फिर बी वाले में कहा है व्हाट डिड चेरेव्योकोव से टू जनरल ब्रिजालोव, कि क्या कहा है चेरेव्योकोव ने जनरल ब्रिजालोव से इस वाले गद्यांश में। तो देखिए नीचे जो दिया हुआ है, जब भी किसी के कहे हुए कुछ शब्द होते हैं तो वो सिंगल या डबल इन्वर्टेड में आपको दिखते हैं। तो नीचे की जो 2 लाइनें ये लिखना है, लेकिन ये जो शुरुआत में मरमर्ड लिखा है इसके पहले आपको चेरेव्योकोव शब्द लिखना है कि चेरेव्योकोव ने इसे बड़बड़ाया। चेरेव्योकोव नहीं लिखे तो मरमर के पहले ही भी लिख सकते हैं कि ही मरमर्ड। तो ये इस तरह से लास्ट तक ये जो बीच में रिक्तिस्थान जैसा बना हुआ है ये भी लिखना है, डैश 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 लगाना है। सी वाले में कहा है फाइंड आउट अ वर्ड फ्रॉम द एक्सट्रैक्ट विच मीन्स डाउटेड, ऐसा शब्द बताना है एक्सट्रैक्ट में से जिसका मीनिंग होता है डाउटेड, यानी संदेह, शक। तो इसका आप फर्स्ट लाइन में देख सकते हैं कंफ्यूज्ड, वो इसको आपको लाइनों में दिख जाएगा। और डी वाला है फिल इन द ब्लैंक से 3 ऑप्शन भी दिए हैं कि चेरेव्योकोव बिगेन वॉचिंग द ओपेरा ही वॉज फीलिंग, कि जब चेरेव्योकोव दोबारा ओपेरा देखने लगा तो उसके भावनाएं कैसी थी, तो वह चिंतित था, है ना। इन तीनों ऑप्शन में एंग्जियस, सेकेंड वाला ऑप्शन सही है। तो इस तरह से हमारा एक्सट्रैक्ट भी कंप्लीट हो गया, अनसीन पैसेज, क्वेश्चन आंसर हो गए, लेसन। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। कहीं पे भी कोई डाउट है तो एक बार वापस से वीडियो को प्ले करके देख ले। अच्छा लग रहा है, सब कुछ पढ़ने में समझ में आ रहा है ना। थोड़ा अपन 30-35 मिनट जितना कि क्लास में एक पीरियड होता ही है तो उतना ही हम लेक्चर का टाइम दे ही रहे हैं, तो हम अच्छे से समझ लें। और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को, ताकि टाइम टाइम पे आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती रहे कि क्या क्या हम अपने नया आया है अपने सिलेबस में। तो ठीक है, थैंक यू, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे।